He's my next door neighbor, but I call him sir. A very senior singer of our industry, Mr. Shailendra Singh. Very kind of you, sir, to have come over here. Tochi Raina ji is a voice that we all love. Very earthy, comes straight from the heart. Aap yahan se nahi gaate ho, yahan se gaate ho. So that is something that we love about you. Thank you so much. Thank you. This is another gentleman who is sitting here, who has been a sort of mentor and does a lot of sessions together, because big singers and great singers continue their training. They never say that we are trained enough. Paji, aajao. So they always say that training is not over. We have Mr. Ramesh Juliaji. He's been. You have to hear him sing. He has a voice which is so melodious, absolute what is called velvety voice. Thank you so much for coming. There's this one director who was the first person I met when I landed in Bombay. And I used to be then in Yari Road, and he used to also be in Yari Road, and I remember. Every morning you're waking up, and when we do that, every day we feel that this is the best song that we have, and that's what gets us going. So we went with a few songs to him, and he said, okay, fine, I'm going to work with you, and Habib Faisal directed that film. That was the first film, so he's technically the one who launched us. So very happy to be here and meet your students. इनके हाथ से जो निकलेगा वो आगे ही जाएगा पक्की बात है. There are a couple of kids that I saw, so I would like to give you guys a tip. Who mixed the songs? Who's mixing for you all? Okay, so since you're the producer of the song, you should remember one thing, that most important thing in any song is the voice. That's number one. Because everybody who listens to a song, they listen to the voice, okay? So when you're mixing a song, keep the voice on top. Guitars and all that need to be very low, because nobody wants noise. So most important is, because the lyricist has written some beautiful lyrics, you've written them. So I want to hear what you've written. I want to hear the melody that you've made. And who's going to bring it to me? The singer. I could not hear what you were singing. I could not hear what the kids were singing. But I could still do it because I'm a musician. So always remember that it's about the voice. And then comes the rhythm, and then melodies is just to support. Okay, remember that. But they're doing a very good job, sir. Thank you so much, ma'am. This is amazing work. बहुत बहुत मुबारकबाद देना चाहूँगा शुभ और सुचेता को, जिन्होंने इंस्टीट्यूट मेघालय में शुरू किया तकरीबन एक साल पहले. इसकी खासियत ये है कि वो वहाँ के बच्चों को म्यूज़िक सिखा रहे हैं. नॉट ओनली इंडियन, बट इट्स इंडियन एंड वेस्टर्न म्यूज़िक सेंटर ऑफ एक्सेलेंस, क्रिएटिव एक्सेलेंस. एंड अच्छी बात यह है कि पूरा फ्री सिखाते हैं वो, और गवर्नमेंट ऑफ मेघालय ने भी उन्हें सपोर्ट किया है. इट्स अ वंडरफुल इनिशिएटिव, और आज ये बहुत बेहतरीन इवेंट यहाँ पर था, यहाँ पर जिन्होंने बच्चों ने अपना म्यूज़िक जो कंपोज़ किया है, लिखा है, गाया, वो उसका प्रदर्शन किया. एंड मोर फ्रॉम द एक्चुअल द रियल टैलेंटेड म्यूजिशियंस हियर. सर, कैसा था ये जो आपने सुना, क्या कहना चाहिए? सी, सबसे हमें जो वी आर ऑलवेज लुकिंग फॉर समथिंग डिफरेंट, और यहाँ अलग चीज़ ये लगी कि एक तो बॉम्बे में तो बहुत इंस्टीट्यूट्स हैं और बहुत लोग सपोर्ट करने के लिए रेडी हैं, बट ऑल द वे मेघालय जाके ऐसे स्टूडेंट्स को सिखाना जिनको हिंदी भी नहीं आती ठीक से, और वो इतनी अच्छी उन्होंने सरगम करी, और जो सुचेता मैम ने उनको सिखाया, इट्स पार एक्सीलेंस. एंड खुशी होती है कि जेन्युइन एफर्ट्स हैं. कमर्शियल और सब दुनिया पैसे के लिए कर रही है और फेम के लिए कर रही है, लेकिन यहाँ पे जेन्युइन टैलेंट को सपोर्ट किया जा रहा है. दैट इज़ व्हाट इज़ यूनिक अबाउट इट. क्या आप भी इनको लेकर कोई ऐसा एल्बम तैयार करेंगे या कुछ ऐसा प्रोजेक्ट बनाएंगे?
तो शुभो जो हैं, जो कि प्रमोटर हैं इस इंस्टीट्यूट के, इस एकेडमी के, उनके साथ हमारी टाइप की बात चल रही है, एंड दैट्स व्हेन वी गॉट टू नो कि ये भी एक इनका बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है. तो बिल्कुल, हम लोगों ने आजकल कोलैबोरेशंस का ही ज़माना है, तो हम लोग प्लान कर रहे हैं कि साथ में मिलके म्यूज़िक करें बच्चों के साथ, क्योंकि इतना टैलेंटेड यंग स्टूडेंट्स, इतने सारे मेघालय में इनके बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं. तो शुभो जी बता रहे थे कि उनके, यू नो, दे कैन ऑल कम टू बॉम्बे एंड वी कैन कोलैबोरेट. ये एक्टिंग करें, हम म्यूज़िक बनाएं और ये पढ़ाएं इनके सेंटर ऑफ यू नो एक्सेलेंस. या दे आर डूइंग ग्रेट जॉब. दोनों भाइयों की राय जानना ज़रूरी है. क्या है कि शुभो जो हैं वो, उन्होंने हमें पहली फिल्म में मौका दिया था, तो हमारे वो प्रोड्यूसर हैं और हमें लॉन्च किया था दो दुनी चार, जो हमारी पहली फिल्म थी जिसको नेशनल अवार्ड भी मिला. तो ये उसके प्रोड्यूसर थे, तो हमारी इनसे जो जान पहचान है वो तरफ की है. और तब से हमें पता था कि इनका म्यूज़िक का सेंस बहुत अच्छा आगे है म्यूज़िक को लेकर. पहले आपको बहुत डिपेंडेंट होना पड़ता था म्यूज़िक कंपनी को लेकर. आज भी वैसे रेडियो आपका गाना बजाए या ना बजाए, उनको अगर मार्केटिंग स्पेंड्स ना आप खर्चें तो हो सकता है ना बजाए. सो लेकिन सुविधाएं हैं, जैसे यहाँ पे इस इवेंट पे भी डायरेक्ट अपलोड किए गए थे गाने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स या वीडियो प्लेटफॉर्म्स पे, और वहाँ पर रिलीज़ कर दिए गए. एक गाना राही ने गाया है, लिखा भी है, और एक कैमरा उठाया, वो कश्मीर में था, बहुत ही बेहतरीन गाया उसने, बेहतरीन लिखा है, और शूट भी अच्छा किया. और उसको आई एम श्योर ज़्यादा सोचना नहीं पड़ा होगा, वीडियो एडिट किया, साउंड डिज़ाइन किया और अपलोड किया. और एक स्वतंत्रता है, एक डेमोक्रेसी है म्यूज़िक को लेकर. सो जहाँ तक आपका सवाल था कंपटीशन का, मुझे नहीं लगता इनमें से कोई भी टैलेंटेड लोग कंपटीशन से घबराए हैं. कंपटीशन का एक और बहुत अच्छा है कि आजकल इतनी साइंटिफिक रिसर्च आ गई है कि हर इंसान अलग बना हुआ है साइंटिफिक रिसर्च के हिसाब से. तो जैसे हमारा ये स्टूडेंट है, राही, इधर आइए ज़रा. ये एक बॉर्न बाय बर्थ ए टैलेंटेड बच्चा है. और तुम्हें कंपटीशन के बारे में क्या फील होता है? डू यू फील थ्रेटन्ड? नहीं, इनके मुंह से सुनिए आप. नहीं, मुझे बिल्कुल भी नहीं लगता. हर एक का अपना अपना जॉनर होता है, और ये हम चूज़ नहीं करते, ये अल्लाह हमसे चूज़ करवाता है. So, ये है कि देखिए, एंड ही इज आवर मेंटर, ही गाइड्स ऑल ऑफ अस, ऑल द मेंटर्स एंड द स्टूडेंट्स, वी गेट गाइडेंस फ्रॉम हिम. एक्चुअली कोलैबोरेटिव आइडिया है हमारे. सुचेता हैज़ बीन इन्वॉल्व्ड काफ़ी सालों से. अभी बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं इनके जो मुंबई में आजकल बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, एंड ये कोलैबोरेटिव है. तो गवर्नमेंट ऑफ मेघालय से जब बात हुई इसके बारे में कि ऐसा कुछ किया जाए कि एक सिस्टमैटिक अप्रोच से अगर म्यूज़िक का मेंटोरिंग किया जा सकता है, तो दो चीज़ हो सकती है. एक तो बच्चों को म्यूज़िक की ट्रेनिंग मिलेगी, और दूसरी बात है वो म्यूज़िक में ऑल्टरनेटिव करियर ऑप्शन भी ढूंढ पाएंगे. नाफी यू नो जो ट्रेडिशनल करियर ऑप्शन है उसको छोड़ के भी एक नया करियर ऑप्शन भी बन पाएगा. और तीसरी बात भी ये है कि कोई म्यूज़िक सीख ले तो उसकी ज़िंदगी सवर जाती है. सो दैट वाज द आइडिया. उसी आइडिया से हम लोगों ने और गवर्नमेंट ऑफ मेघालय ने मिल के, मुझे बड़ा अच्छा लगा कि मेघालय जैसी जगह में, एक्चुअली वो जगह देखा जाए तो बहुत म्यूज़िकल होते हैं वहाँ के लोग, जो नॉर्थ ईस्ट के जो लोग होते हैं वही बहुत म्यूज़िकल होते हैं, ये मैं जानता हूँ. और एक बड़ा अच्छा अटेम्प्ट है इन नए बच्चों को सिखाने का, और उनको एक एल्बम बना के इनक्रेज करना. आई थिंक इट्स अ वेरी गुड आइडिया. मैंने एल्बम सुना नहीं है तो मैं एक बता नहीं पाऊँगा आपको कैसी है, मगर होपफुली बहुत अच्छा हुआ होगा. मुझे सबसे पहली बात क्या है कि इंडिपेंडेंट म्यूज़िक जो है आदमी की जर्नी को बयां करती है. और सुचिता जो है वो मेरी गुरु बहन भी लगती है. और सबसे बड़ी अच्छी बात ये है कि जो हमारे गुरु हैं मणि प्रसाद जी, उनके स्टूडेंट है वो, और मैं भी अपने गुरु जी का स्टूडेंट हूँ, और इतने सालों से सीख रहे हैं. और अपने म्यूज़िक को प्रेजेंट करना हम सबका फ़र्ज़ होता है कि अपनी मिट्टी की खुशबू जो है निकल करके वो आए, वो धीरे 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 जो है कहीं खोता चला जा रहा है, वो वापस आ रहा है, ये बहुत अच्छी बात है. सर, इसमें नई जनरेशन जो है वो आ रही है, आप देख रहे हैं स्टूडेंट हैं, मेघालय से आए हैं. हाँ जी. कैसा, काफ़ी मंत्रमुग्ध कर दिया, आप भी काफ़ी देर से बैठ के देख रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे? उस साइड के आप दार्जिलिंग साइड चले जाओ, आसाम बेल्ट में चले जाओ, आपको नॉर्थ ईस्ट में आपको म्यूजिशियंस बहुत अच्छे मिलते हैं, गिटारिस्ट खासकर, और बहुत सुलझे हुए लोग मिलते हैं. तो म्यूजिशियंस जो है वहाँ के बहुत अच्छे हैं, और वहाँ पे कल्चर जो है हमारा पहुँचना चाहिए, क्योंकि वो सारा इंग्लिश कल्चर है वहाँ पे. अभी धीरे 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 वहाँ पे वर्कआउट कर रहे हैं, तो वो बच्चे निकल करके आ रहे हैं, उनका टैलेंट समझ में आ रहा है.
तो वो धीरे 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 जो है आना चाहिए, लोगों तक पहुंचना चाहिए, म्यूज़िक यही है। आपको कैसा लगा? मुझे बहुत अच्छा लगा क्योंकि मेरा खुद का बैंड है, बैंड ऑफ बंदगी है मेरा। मैं पिछले 28 साल से रिसर्च कर रहा हूँ अपने बैंड पे। बैंड का मतलब क्या है वो जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बैंड का मतलब ही है बॉन्ड होना अपने आप से। आप कितना बॉन्ड हो, कितना आप समझे हो, जब दूसरे आर्टिस्टों के साथ में आप समझोगे एक दूसरे को, तब जा कर के बैंड बनता है। और बात म्यूज़िक की होती है, लैंग्वेज की होती है, फिलॉसफी की होती है, तब बैंड बड़ा होता है। हाँ जी, इतना मुश्किल है यहाँ घुसना बॉलीवुड? नहीं, कोई मुश्किल नहीं है। आप अगर तैयारी से आ रहे हो और अच्छे गुरुओं के पास सीख करके आ रहे हो, तो मैं दिल्ली में 25-26 साल लगा करके मैं यहाँ आया था। और यहाँ आने के बाद में थोड़ी बहुत स्ट्रगल लाइफ में होती है, दिक्कतें आती हैं, पर उनसे घबराना नहीं चाहिए। मैं अपना रिलेशन बना करके यहाँ तक पहुँचा हूँ और आज भी खुश हूँ। कौन सा ऐसा गाना है जिसको तौसी की पहचान है? मेरे सारे गाने हिट हैं, आप उठा के देख लीजिए। सबसे पहला गाना जो था मेरा, ऑफ वेडनेसडे मूवी आई थी, उसमें प्रमोशनल वीडियो भी था, ओ बुल्ले शाह यार मेरे। देन उसके बाद में देवडी का ओ परदेसी, आयशा का गल मिठी मिठी बोल, शोर इन द सिटी का साइबो, और ये जवानी है दीवानी का अपना क्या कहते हैं कबीरा, अभी हैरी मेट सेजल का आया परिंदा। आप जितने भी गाने उठाएंगे, एक अलग जोन के गाने मुझे मिले हैं जिससे मेरी एक पहचान अलग बनी है, क्योंकि मैं बहुत रियाजी आदमी हूँ बहुत ज़्यादा, इसलिए मेरी आवाज़ बिल्कुल डिफरेंट दिखती है। बिल्कुल, मैं अपना कबीरा सुना देता हूँ आपको। टूटी चार पाई वही ठंडी पूर्वाई, रास्ता देखे दूधों की मलाई, वही मिट्टी की सुराही, रास्ता देखे रे कबीरा मान जा, रे फकीरा मान जा, आजा तुझको पुकारे तेरी परछाइयां। रोल स्टार्ट। मुंबई रफ्तार न्यूज़ की खबरें पसंद आने पर हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें।